ये आप देख सकते हैं LG टॉप लोड वॉशिंग मशीन में PE का एरर आ रहा है। PE ज़्यादातर वाटर लेवल सेंसर के वजह से आता है, पर इस जगह में इसका वाटर लेवल सेंसर ठीक था। उसके बाद जब हम PCB की तरफ आए तो देखे वहाँ पे चूहा ने अच्छी तरीके से पीस काट रखा था, जो कि रिपेयरिंग होना इम्पॉसिबल था। तो हमने लगे हाथ न्यू PCB लगा के PCB को चला दिया। ये आप देख सकते हैं स्पिन चल रहा है।